Today we will cover conjugation, which basically employs or utilizes the feature of plasmid, और plasmid को use करके ये genetic recombination होती है. So in conjugation basically क्या होता है, if you look at its definition, there is transfer of genetic material from one bacterium to another by mating or direct contact. इसमें अगर आप डिफ्रेंशिएट करो फर्स्ट वाले से सेकंड में, फर्स्ट में आपका डीएनए नेकेड होता है, वाया मीडिया इंट्रोड्यूस करता है इनटू योर बैक्टीरिया. यहाँ आपके दो बैक्टीरियाज आपस में कंटैक्ट में आएंगे, डायरेक्ट कंटैक्ट में आएंगे, तभी उनका डीएनए एक से दूसरे में ट्रांसफर होगा. हेयर वन ऑफ योर बैक्टीरिया विल बी अ डोनर एंड द सेकेंड बैक्टीरिया विल बी योर रेसिपिएंट. ठीक है, इफ यू लुक एट दिस फिगर, द बैक्टीरिया ऑन द लेफ्ट हैंड साइड इज योर डोनर. ये जो बैक्टीरिया है ये आपका डोनर है. इट कंटेन द नॉर्मल बैक्टीरियल डीएनए एंड अलोंग विद इट इट हैज अ रिंग ऑफ प्लाज्मिड प्रेजेंट. ठीक है, एक ब्लू कलर का प्लाज्मिड प्रेजेंट है, विच इज योर एफ प्लाज्मिड. हमने बात की थी ना सेकेंड टाइप ऑफ प्लाज्मिड, फर्टिलिटी टाइप, है ना. F plasmid उसमें present होता है. If you look at the second bacteria which is present on the right side, it contain that bacterial DNA but it lacks that F plasmid. So the left hand side bacteria is my donor or male भी बोल सकते हैं उसमें उसको जिसमें F plasmid present है. The right side contains the recipient जिसमें F plasmid missing है or the female. ठीक है बच्चे, तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, ये एफ प्लाज्मिड का फंक्शन क्या है. एफ प्लाज्मिड इज अ कंजुगेटिव प्लाज्मिड. ये कंजुगेटिव प्लाज्मिड है जो बेसिकली कोड करता है फॉर सेक्स पिल्लाई. ठीक है बच्चे, ये सेक्स पिल्लाई बेसिकली है क्या, जो आपका डोनर बैक्टीरिया है, इट विल प्रोड्यूस अ पिलर्स which will move from a donor bacteria to the recipient bacteria. ठीक है, आपका जो donor bacteria है वो pillars produce करेगा and that pillars will form a bridge between your donor and the recipient. And once that bridge forms, your two bacteria comes in direct contact, that plasmid will replicate, जो आपका plasmid है वो replicate होगा and a copy of it will pass on to your recipient. ठीक है, now your F plasmid is present. If you look at this fourth step, it is present in both your donor and a new donor which earlier was your recipient. Now both those bacteria has F plasmid and they can produce that pills and they can conjugate with the third bacterium which is a recipient. Okay, so in conjugation basically the genetic material get transferred from one to another via direct contact or mating. So let's assume ki mera jo ye F plasmid tha, it is carrying that gene of interest, jo mera recombinant genes maine usme introduce kiye the, it is carrying that recombinant genes in it. To wo genes, once they conjugate, two bacteria conjugate, that recombinant genes will be transferred from one to another. Theek hai, in this way genetic recombination can occur. Theek hai bacche, so conjugation basically do method se hoti hai. First to jo abhi humne discuss kiya, if you look at this first type, you have F positive cell जिसमें plasmid है and you have an F negative cell जिसमें सिर्फ एक bacterial chromosome है. ठीक है, they will come in direct contact by your sex pillae and they will convert the F negative into F positive. If you look over here, ठीक है, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो आपका F नेगेटिव था इनिशियली, उसको F पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दिया. ये तो सिंपल कंजुगेशन हो गई. सेकेंड, हाउ द रिकॉम्बिनेशन कैन अकर. आपने सोचा होगा कि एक बैक्टीरिया से सेकेंड में सिर्फ प्लाज्मिड एंटर कर रहा है, रिकॉम्बिनेशन कैसे हो सकती है. रिकॉम्बिनेशन कैन अकर वाया दिस सेकेंड मेथड, दैट इज व्हेन द F फैक्टर बिकम इंटीग्रेटेड इनटू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम.
नाउ यू हैव एन एफ पॉजिटिव सेल, अब आपके पास एफ पॉजिटिव सेल है, ठीक है. एफ पॉजिटिव सेल का जो प्लाज्मिड है इट विल गेट इनकॉर्पोरेटेड इन टू योर बैक्टीरियल क्रोमोजोम, वो बैक्टीरियल क्रोमोजोम में इनकॉर्पोरेट हो गया एंड इट फॉर्म्स द एच एफ आर सेल. एच एफ आर सेल क्या होता है? हाई फ्रिक्वेंसी ऑफ रिकॉम्बिनेशन सेल. नाउ दिस एफ पॉजिटिव सेल हैज बोथ योर बैक्टीरियल एंड प्लाज्मिड डीएनए इन वन सर्कुलर फॉर्म, ठीक है. इसमें अगर आप यहां ध्यान दो तो आपका ये बैक्टीरियल क्रोमोजोम था जो नॉर्मल उसका था, ये प्लाज्मिड का है, ठीक है. उसने एक आपका सर्कुलर डीएनए बना लिया. नाउ दिस एच एफ आर सेल बिकॉज इट कंटेन द फर्टिलिटी फैक्टर इट फॉर्म्स द पिलाई, ये पिलाई बना सकता है विद योर एफ नेगेटिव सेल, फर्टिलिटी फैक्टर है इसमें. एंड ड्यूरिंग रेप्लीकेशन जैसे ही ये अपने डीएनए को रेप्लीकेट करेगा, प्लाज्मिड का डीएनए तो रेप्लीकेट कर रहा है साथ के साथ बैक्टीरिया का कुछ डीएनए भी रेप्लीकेट करके आपके साथ वाले बैक्टीरिया में इंट्रोड्यूस हो जाता है. नाउ योर एफ नेगेटिव इज गेटिंग कन्वर्टेड इनटू एफ पॉजिटिव, ये तो होगा ही होगा क्योंकि आपका प्लाज्मिड का डीएनए वहां ट्रांसफर हो रहा है. अलॉन्ग विद दैट फ्यू जीन्स जो आपका प्लाज्मिड का डीएनए इंट्रोड्यूस हुआ था इनटू योर बैक्टीरियल डीएनए, जब उसने रेप्लिकेट करना स्टार्ट किया यहाँ से, वो साथ में आपके कुछ जीन्स नॉर्मल बैक्टीरिया वाले भी रेप्लिकेट होके साथ वाले सेल में इंट्रोड्यूस हो गए. नाउ योर सेकेंड बैक्टीरिया विच अर्लियर वॉज एफ नेगेटिव इट इज एफ पॉजिटिव बट इट इज नाउ रिकॉम्बिनेंट एफ पॉजिटिव. Why? Because it contain some genes which are, you know, which has transferred from the first to the second. ठीक है बच्चे. Now it is recombinant F positive. In some cases क्या होता है कि plasmid का DNA ना जाके आपका majorly bacteria का DNA replicate होके साथ वाले में चला जाता है. In that case the second cell which earlier was F negative is still F negative but it contain the recombinant gene so it will become recombinant F negative. ठीक है, आपका इंटरेस्ट था रिकॉम्बिनेशन करने का, वो दोनों मेथड से हो रही है. अगर फर्टिलिटी फैक्टर साथ वाले में जा रहा है देन इट विल बिकम एफ पॉजिटिव, अदरवाइज इट विल रिमेन एफ नेगेटिव बट इट विल नाउ बी योर रिकॉम्बिनेंट एफ नेगेटिव और एफ पॉजिटिव. ओके, सो इफ वी डिफ्रेंशिएट बिटवीन ट्रांसफॉर्मेशन एंड कंजुगेशन, कहाँ कहाँ डिफर करते हैं. ट्रांसफॉर्मेशन में आपका जो डीएनए है वो वाया योर मीडिया गेट ट्रांसफर फ्रॉम वन सेल टू अनदर, है ना. द डीएनए और द जीन ऑफ इंटरेस्ट दे आर नेकेड, दे आर नॉट कोटेड और दे आर नॉट कैरिड बाय समथिंग, वो डायरेक्टली सेकेंड बैक्टीरिया में जाते हैं और उसमें इंट्रोड्यूस हो जाते हैं, ठीक है. नेक्स्ट उनकी फेट है कि अगर वो बैक्टीरियल जीनोम में इंट्रोड्यूस हो रहे हैं देन दे विल फॉर्म द रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया, अदरवाइज दे विल गेट डिग्रेडेड. ओके, इन सेकेंड वे इन विच जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन अकर्स दे बेसिकली एम्प्लॉय द यूज ऑफ प्लाज्मिड. प्लाज्मिड आपके जीन ऑफ इंटरेस्ट को कैरी करता है फ्रॉम वन टू अनदर एंड जो प्लाज्मिड इंट्रोड्यूस हो रहा है आपके सेकेंड बैक्टीरिया में दैट अकर्स वाया डायरेक्ट कंटेक्ट जो कि ट्रांसफॉर्मेशन में मिसिंग था. इफ यू डिस्टिंग्विश बिटवीन दीज टू, सो इन कंजुगेशन यू रिक्वायर डायरेक्ट कंटेक्ट, ठीक है, एंड यू रिक्वायर अ कैरियर और अ व्हीकल विच इज प्लाज्मिड इन आवर केस, ठीक है, विच बेसिकली कैरीज योर डीएनए. इन दिस केस यू डू नॉट रिक्वायर एनी डायरेक्ट कंटेक्ट, ठीक है बच्चे, एंड यू डू नॉट रिक्वायर एनी कैरियर. आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड और डिस्टिंग्विश बिटवीन द टू.